बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम फ्रेंड्स। अल्हम्दुलिल्लाह आज न्यू लाट लाए हैं आपके लिए राजनपुरी पठियाँ। 14 फीमेल हैं और इनकी डिमांड 17 हज़ार रुपये की एक है। उम्र माशाल्लाह 10 से 12 महीने के लगभग हैं और सारी क्रॉस होने के काबिल हैं और प्योर नस्ली है और कोई छोटे नहीं है, कोई कुछ भी नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह प्योर रिज़ल्ट आपके सामने, खूबसूरती भी आपके सामने है। लोग आपको छोटी छोटी पट्टियाँ होते हैं इस तरह के करके दिखाते हैं, जूम करते हैं कैमरे को, बड़ी बड़ी नज़र आती है, लेकिन वो सस्ते वाला माल नहीं है। जानवर सारे अच्छे और प्योर नस्ली मेरे पास मौजूद हैं और सारी गुलाबी में किसी चीज़ में कोई फॉल्ट नुक्स की सूरत में जानवर भी वापसी होगा। कोई कमज़ोर पार्ट नहीं है, सारी सेहतमंद में भी अच्छी है और खूबसूरत भी है, गुलाबी भी मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह अभी रब्ता कर लें दोस्तों, बहुत प्यारा लाट है, बहुत मुनासिब पैसों में है, खूबसूरत क्वालिटी है। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा लाट आपको कहीं नहीं मिलेगा। सजावल गोट फार्म पे ये लाट मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह 17 बोला है ना आपको, मोहब्बत करके 16.5 फाइनल हो जाएगा। नंबर लिख लें हमारा 0316 0336 80 56 786, 0332 725 18 17 और 0348 71 74 265। थोड़ा छिकी बनो, थोड़ा यहाँ थोड़ा आगे ले जाओ। ये देखें जी पट्टियाँ माशाल्लाह सारी गुलाबी में है, प्योर राजनपुरी माशाल्लाह गोनियाँ भी हैं, सींगों वाली भी हैं और नस्लें प्योर हैं। मुनासिब पैसों में सारी क्रॉस हो जाएंगी और इसके साथ एक अच्छा ब्रीडर ले लें, अल्हम्दुलिल्लाह आपको ज़बरदस्त रोज़ी मिलेगी। छोड़ दो यार पट्टियाँ सारी पट्टियाँ छोड़ दो माशाल्लाह। आप रंग देखें, खूबसूरती देखें, कलर देखें, क्वालिटी, खूबसूरती, तोता फेस में सारी नस्लें माशाल्लाह ज़बरदस्त है, किसी चीज़ में कोई नुक्स नहीं है और सारी ज़बरदस्त अच्छी नस्ल माशाल्लाह शामिल है। ये देखें जी माशाल्लाह गुलाबी फेस और प्योर नस्ल की राजनपुरी प्योर गुलाबी में पट्टियाँ माशाल्लाह। अल्लाह ताला जो भी दोस्त लेना चाहते हैं नसीब करे, रोज़ी करनी है, गोट फार्मिंग करनी है तो ये चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर ख़रीदारी कर लें। अल्हम्दुलिल्लाह इसमें आपको रोज़ी मिलेगी, अच्छी रोज़ी अल्हम्दुलिल्लाह मिल जाएगी और ये अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ एक साल के अंदर अंदर आप इनके डबल बच्चे भी होंगे और ये भी फ़ायदे में होंगी। बकरियाँ क्या मिलता है, रिज़्क़ हलाल है, बरकत वाला काम है। 30 से 35 किलो ज़िंदा वज़न है। अल्हम्दुलिल्लाह यही चीज़ होती है, सारी क्रॉस भी हो जाए अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मुनासिब पैसों में माशाल्लाह। जायज़ प्राइस दिए यार आपको, 16.5 हज़ार की प्योर चीज़ इस तरह की मंडी में फिर ले कोई नहीं देगा। गारंटी के साथ चीज़ मिल रही है वारे में माशाल्लाह आप सब भाइयों के। मेरा नंबर भी 0336 80 56 786 है। जो भी दोस्त अगर आना चाहता है, लेना चाहता है, मुझसे रब्ता करें और ये पूरे पाकिस्तान में कार्गो करवाएं माशाल्लाह। ये देखें जी माशाल्लाह। वीडियो को लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। तो यार बकरे वापस ले आओ पट्टियाँ माशाल्लाह। सारी पट्टियाँ देखें प्योर में और ज़बरदस्त और प्योर नस्ली, मुनासिब पैसे, जायज़ पैसों में बताया आपको। गुलाबी प्योर है, किसी चीज़ में कोई नुक्स नहीं है, गारंटी शुदा हमारे जानवर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सारी पट्टियाँ देखें गुलाबी में माशाल्लाह। वीडियो अच्छी लगे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और फॉलो ज़्यादा से ज़्यादा करें। सजावल गोट फार्म, डेरा गाजी खान माशाल्लाह।